ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଶେଷ ଅଧ୍ୟାୟରେ ତୁମେ ଇନସର୍ଟ ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ ଏବଂ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ ମଧ୍ୟ କରିଥିଲ। ଏବେ ଆସ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଡେଟ୍ ଏବଂ ଟାଇମ୍କୁ ତୁମର ପେଜ୍ରେ ଇନସର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ କେଉଁ ସବ୍ମେନୁକୁ ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଡେଟ୍ ଏବଂ ଟାଇମ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଫିଲ୍ଡ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଆମେ ହେଡର୍ ଏବଂ ଫୁଟର୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ହେଡର୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ପେଜ୍ରେ ଟାଇଟଲ୍କୁ ରଖିପାରିବ ଏବଂ ଫୁଟର୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ପେଜ୍ର ନମ୍ବରକୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। ହାଇପରଲିଙ୍କର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ କେତୋଟି ଫାଇଲ୍କୁ ତୁମର ପେଜ୍ରେ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ। ହାଇପରଲିଙ୍କର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ବହୁତ ଫାଇଲ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିପାରିବ ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ପେଜ୍ରେ ଚାହୁଁଛ। ତୁମେ କହିପାରିବ ହାଇପରଲିଙ୍କ ଫାଇଲ୍କୁ କେମିତି ଓପନ୍ କରାଯାଏ। ହାଇପରଲିଙ୍କର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୁମକୁ ବାମ ହାତର ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ବଟନ୍କୁ ଦବାଇ ରଖିବାକୁ ହେବ ଏବଂ ଡାହାଣ ହାତର ଆଉ ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ମାଉସ୍ କିମ୍ବା ଟଚ୍ ପ୍ୟାଡ୍ର ବାମ ପାଖ ବଟନ୍କୁ 2 ସେକେଣ୍ଡ ପାଇଁ ଦବାଇବାକୁ ହେବ। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ହାଇପରଲିଙ୍କ ଫାଇଲ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ କ'ଣ ଅଟେ। ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ ବାର୍ ଗୋଟିଏ ସର୍ଟକଟ୍ ମେଥଡ୍ ଅଟେ ଯାହାକି ତୁମର କାମଗୁଡ଼ିକୁ ସହଜ କରିଥାଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ ଶିଖାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମରେ ରାଇଟର୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଯଦି ଏହା କରିବା ପାଇଁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଶିଖ। ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ରାଇଟର୍ର ପେଜ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ବାମ ହାତର ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ୱିଣ୍ଡୋ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ଆର୍ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ ଯାହାକୁ ରନ୍ କମାଣ୍ଡର ବକ୍ସ କୁହାଯାଏ। ଏଥିରେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ସ୍ପେସ୍ ନ ଦେଇ ଏସ୍ ରାଇଟର୍ ଲେଖ। ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ରାଇଟର୍ର ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ତୁମେ ରାଇଟର୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିଦେଲ ନା ନାହିଁ? ଯଦି ଓପନ୍ କରିନାହ ତେବେ ଆଉ ଥରେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ସେଥିରୁ ଶିଖ। ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା ତାହା ଜାଣିବା। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁର କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ କ'ଣ ଏବଂ ତୁମେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସବ୍ମେନୁର କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ, ଯେପରିକି ଫଣ୍ଟ ନେମ୍, ଫଣ୍ଟ ସାଇଜ୍ ଏବଂ ହାଇପରଲିଙ୍କ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦିଆଯାଇଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଦେଖ ଏବଂ ସେହିଭଳି ତୁମର ରାଇଟର୍ର ପେଜ୍ରେ ଟାଇପ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କରିଦେଲ କି ନାହିଁ? ଯଦି କରିନାହ ତେବେ ଶୀଘ୍ର ଟାଇପ୍ କର। ଏବେ ଆସ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସବ୍ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସବ୍ମେନୁକୁ କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରୁ? ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ଗୁଡ଼ିକରେ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଫର୍ମାଟିଂ ଟୁଲ୍ବାର୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଫର୍ମାଟିଂ କରିବା ଶିଖିଥିଲ। କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସବ୍ମେନୁ ଗୋଟିଏ ଅପ୍ସନ୍ ଅଟେ
जेउंतिरे तुमे फॉर्मेटिंग रो समस्त ऑप्शन गुड़ी को व्यवहार करि परिबो। एबे आसो एही वीडियो रु कैरेक्टर सब मेनू विषय रे सिखिबा। आसो प्रथमे फॉन्ट विषय रे सिखिबा। फॉन्ट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुमे तुमरो टेक्स्ट किंबा पैराग्राफ रो लेखा रो स्टाइल को बदलाई परिबो एवं टेक्स्ट रो साइज को बदलाई परिबो एवं तुमे मध्य टेक्स्ट को बोल्ड किंबा एहा को इटालिक को बदलाई परिबो किंबा ताहा को अंडरलाइन मध्य करि परिबो। आसो एही वीडियो देखिबा एवं सही ऑप्शन गुड़ी करो व्यवहार विषय रे सिखिबा। वर्तमान फॉन्ट रो स्टाइल चेंज करिया पई प्रथमे लाइन किंबा पैराग्राफ को सिलेक्ट करिया पई होई थाए तेनु प्रथमे वीडियो रे देखाइते भली लाइन किंबा पैराग्राफ को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करिया पई तुमे टच पैड किंबा माउस व्यवहार करि परिबो किंबा शिफ्ट एरो की व्यवहार करि परिबो। एबे निजरो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नेकी जाओ एवं गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे सेठार थिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। तुमो आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो सेथिरे फॉन्ट लेखाइतो ऑप्शन उपरे क्लिक करो। एहा परे फॉन्ट लेखाइतवा जगह रे तुमे देखि परिबो अनेक गुडिए लेखार स्टाइल लेखा जाय छी। तुमे एहा को स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तळ को करी तुमे चेक करि परिबो तुम इच्छा अनुसार गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करि परिबो एवं स्क्रॉल बार को ऊपर को तळ को करिया पई तुमे माउस किंबा टच पैड व्यवहार करि परिबो। एबे गोटे फॉन्ट स्टाइल को सिलेक्ट करो एवं तापरे ओके बटन को प्रेस करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा द्वारा तुमे देखि परिबो तुम लेखार स्टाइल चेंज होई जाय छी। एबे पुनर्बार पैराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करिया पई तुमे टच पैड किंबा माउस किंबा शिफ्ट एवं एरो की व्यवहार करि परिबो। एबे वीडियो रे देखाइते भली लाइन को सिलेक्ट करो। एहा परे निजरो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नेकि जाओ जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे सेठारे थिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुमे देखि परिबो तुम आगरे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे टाइप फेस रे विभिन्न प्रकार ऑप्शन लेखा हितो तुमे देखि परिबो जेंपरि बोल्ड इटालिक रेगुलर एवं बोल्ड इटालिक। एबे बोल्ड इटालिक ऑप्शन को सिलेक्ट करो एवं ओके बटन को प्रेस करो। तुमे देखि परिबो तुमे सिलेक्ट करथिबा लाइन किबा पैराग्राफ बोल्ड इटालिक होई जाय छी। वर्तमान पैराग्राफ रो फॉन्ट रो साइज को चेंज करिया पई प्रथमे लाइन किंबा पैराग्राफ को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नेकी जाओ एवं गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे एवं सेठारे लेखाइतिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेथिरे लेखाइतिबा साइज ऑप्शन रे तुमे देखि परिबो विभिन्न प्रकार साइज अछि एवं तुमे स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तळ को करी एहारो साइज को चेंज करि परिबो। एबे गोटे साइज सिलेक्ट करो एवं ओके बटन को प्रेस करो। तुमे देखि परिबो तुमे सिलेक्ट करथिबा पैराग्राफ किंबा लाइन लो फॉन्ट साइज चेंज होई जाय छी। एबे आसो फॉन्ट इफेक्ट गुड़ी को विषय रे सिखिबा। फॉन्ट इफेक्ट मध्य कैरेक्टर सब मेनू रो भाग अटे एवं एथिरे मध्य बहुत गुड़िया ऑप्शन रही छी जेमिति कि फॉन्ट कलर इफेक्ट्स रिलीफ आउटलाइन शैडो ब्लिंकिंग ओवरलीनिंग
स्ट्राइक थ्रो, अंडरलाइन इत्यादि। तुम्हें कही पार फॉन्ट कलर द्वारा कौन होता है? आमर टेक्स्ट किंबा पाराग्राफर कलर को बदलाइबा पाई आमे फॉन्ट कलर को व्यवहार करी थाउ। एबे जाओ एवं गोटे लाइन को सिलेक्ट करो एवं सही लाइन रो फॉन्ट कलर को चेंज करो। जदि तुमको किछ असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान फॉन्ट रो कलर चेंज करिया पाई प्रथमे पाराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिया पाई होई थाए। वीडियो रे देखाई थे भली एबे पाराग्राफ टे को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करिया पाई तुम्हें माउस किंबा टच पैड किंबा शिफ्ट एरो की व्यवहार करि परिबो। एबे निजरो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट ऑप्शन बाखो को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। सेठारे कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं एथिरे लेखाई फॉन्ट इफेक्ट्स ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एबे सेठारे तुम्हें देखि पारिबो गोटे ऑप्शन रहिछि फॉन्ट कलर रो एवं सेठारे थिबा ड्रॉप डाउन मेनू उपरे गोटे थर क्लिक करो एवं सेठारे तुम्हें देखि पारिबो स्क्रॉल बार रहिछि या को ऊपर को किंबा तल को करी तुम्हें कलर सिलेक्ट करि पारिबो एवं गोटे कलर को सिलेक्ट करो एवं तापरे ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो फॉन्ट कलर चेंज होई जाइछि। तुम्हें कहि पारिबो इफेक्ट द्वारा कौन होई थाए? इफेक्ट गोटे ऑप्शन अटे जहाँ को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ रे चेंज करी परिबो। जेपरी टेक्स्ट को कैपिटल अर्थात बड़ किंबा स्मॉल लेटर अर्थात छोटो अक्षर को चेंज करी परिबो। एबे एही वीडियो को देखो एवं गोटिए परे गोटिए समस्त ऑप्शन गुड़ी करो अभ्यास करो। वर्तमान इफेक्ट्स ऑप्शन को व्यवहार पाई प्रथमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिया पाई होई थाए। तेणु तुम्हें सीखितिबा माध्यम द्वारा पाराग्राफ को सिलेक्ट करो जेउं भली वीडियो रे देखा जायछि एवं तापरे कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट ऑप्शन को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो। एहा परे सेठारे थिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एथिरे फॉन्ट इफेक्ट्स को सिलेक्ट करिया पई होई थाए एवं ता परे इफेक्ट्स ऑप्शन रे ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो सेठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि जो परे कि कैपिटल्स जदि कैपिटल्स करछो तेबे एहा कैपिटल लेटर हेबो लोअर केस एवं टाइटल एवं स्मॉल कैपिटल्स एहा को तुम्हें चेक करी परिबो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि गोटे परे गोटे सिलेक्ट करी तुम्हें चेक करी परिबो फॉन्ट किपरि चेंज होउछि। वर्तमान आमे गोटे ऑप्शन सिलेक्ट करिबा कैपिटल्स एवं ता परे तुम्हें ओके बटन को प्रेस करो एवं एहा पर तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा पाराग्राफ रो फॉन्ट स्टाइल चेंज होइ जाइछि एवं सब गुड़ी को कैपिटल लेटर हो जाइछि। तुम्हें इफेक्ट्स ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। तापरे तुम्हें आउटलाइन शैडो ब्लिंकिंग एवं हिडन ऑप्शन विषय सिखिबो। तुम्हें कहि परिबो आमे राइटर रे आउटलाइन कौन पाई व्यवहार करू? राइटर व्यवहार समय रे तुम्हें केवल टेक्स्ट रो आउटलाइन को देखि पारिबो एवं तुम्हें आउटलाइन रो भितरे कौन से सॉलिड कलर फिल करि पारिबो नाही। एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं आउटलाइन द्वारा कौन होई थाए ताहा सिखिबा।
वर्तमान आउटलाइन ऑप्शन रो व्यवहार पई प्रथमे तुमको लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिया पई होई थाए तेनु एहा को सिलेक्ट करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट ऑप्शन को नै गटिए थरो क्लिक करो एवं ता परे कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गटिए थरो क्लिक करो। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं सेठारे फॉन्ट इफेक्ट्स ऑप्शन भितरे थिबा आउटलाइन ऑप्शन को जाओ जे भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं सेठारे थिबा बॉक्स उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखी पारिबो सेठारे गोटे टिक मार्क होई जाय छी एहा परे ओके बटन को प्रेस करो। एहा द्वारा तुम्हें देखी पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिया पाराग्राफ रो टेक्स्ट गुड़िक आउटलाइन होई जाय छी एवं एहा भितरे कोनसी सॉलिड कलर फिल होई नाही। जदि एहा को पुनर्बार पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबा तेबे प्रथमे एहा को सिलेक्ट करो पाराग्राफ को एवं ता परे कर्सर को फॉर्मेट ऑप्शन को नै गटिए थरो क्लिक करो एवं सेठेर थिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गटिए थरो क्लिक करो। पूर्व भळी गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं एठार थिबा आउटलाइन ऑप्शन उपरे आउथरे क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो टिक मार्क टी हटी जाय छी एवं ता परे ओके बटन उपरे गोटे थरो प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट कइथिया पाराग्राफ पूर्व अवस्था को आसी जाय छी। तुम्हें कहि परिबो शैडो कोन शैडो रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट रे शैडो अर्थात छाई पाई परिबो। एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं शैडोर व्यवहार द्वारा कौन होई थाए ता सिखिबा। वर्तमान शैडो ऑप्शन को व्यवहार करिया पई प्रथमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे शैडो ऑप्शन को व्यवहार करिया पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट ऑप्शन पाख को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे सेठारे थिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठारे लेखाई थिबा शैडो ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करिया पई होई थाए तेनु फॉन्ट इफेक्ट्स भितरे शैडो ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो सेठारे बॉक्स भितरे गोटे टिक मार्क आसी जिवो। या परे तुम्हें ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा पाराग्राफ रे टेक्स्ट गुड़िक शैडो होई जाय छी अर्थात टेक्स्ट गुड़िक रे छाई आसी जाय छी। जदि एहा को पुनर्बार पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबा तेबे एहा को पूर्व परी सिलेक्ट करो एवं ता परे कर्सर को फॉर्मेट ऑप्शन को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो। एहा परे कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा द्वारा पूर्व परी बॉक्स टी आसी जिवो एवं तुम्हें शैडो ऑप्शन को जाई आउ थरे क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो टिक होइतिबा मार्क टी हटी जिवो। एहा परे ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो तुम टेस्ट गुड़िक पूर्व अवस्था को आसी जाय छी। तुम्हें कहि परिबो ब्लिंकिंग कौन अटे एवं एहा को काही की व्यवहार करा जाए। ब्लिंकिंग ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट को ब्लिंक करि परिबो। जेतेबेले आमे एही ऑप्शन को व्यवहार करिबा आमे चाहुतिबा टेक्स्ट बारंबार आसीबो एवं जीवो। एबे आसो एही वीडियो देखिबा एवं आमे ब्लिंकिंग ऑप्शन को किपरि व्यवहार करिबा ताहा सिखिबा। वर्तमान ब्लिंकिंग ऑप्शन को व्यवहार करिया पई प्रथमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी।
एहा परे कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट ऑप्शन पाख को नियो एवं एहा को गटे थरो क्लिक करो जेउ बळे वीडियो रे देखा जाय छी एवं सेठार थिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे गटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठारे लेखाई थिबा ब्लिंकिंग ऑप्शन उपरे गटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो सेठारे गटे टिक मार्क आसी जिवो जेउ बळे वीडियो रे देखा जाय छी एवं ओके बटन उपरे गटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथियो पैराग्राफ ब्लिंकिंग हेउची अर्थात आसुची एवं जाउची। एहा को जदि पुनर्बार पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबा तेबे एथि पई पुनर्बार तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थरो क्लिक करो एवं सेठारे थिबा कैरेक्टर ऑप्शन उपरे आउ थरे क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठारे थिबा ब्लिंकिंग ऑप्शन उपरे आउ थरे क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो टिक मार्क होइतिबा चिन्हटी हटि जिवो जेउ बळी वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे तुम्हें ओके बटन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करितिबा पाराग्राफ पूर्व अवस्था को आसी जाय छी। आमे हिडन रो व्यवहार कोन पई करू? हिडन ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ को हिडन कराइ परिबो किंबा लुचाई परिबो एवं लुचि थिबा ऑप्शन गुड़ी को पुनर्बार आनिया पई तुमको आउ थरे हिडन ऑप्शन उपरे क्लिक करिया पई हेबो। एबे आसो एही वीडियो देखि हिडन ऑप्शन रो व्यवहार विषय सिखिबा। वर्तमान हिडन ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई प्रथमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिया पई होई थाए तेनु वीडियो रे देखाइते भली प्रथमे तुम्हारा पाराग्राफ को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करिया पई पूर्वरु शिखाइते माध्यम व्यवहार करि परिबो एवं या परे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नहीं कि जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। या परे सेठारे थिबा कैरेक्टर ऑप्शन को निजर कर्सर नियो एवं गोटे थर क्लिक करो। या द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं सेठारे फॉन्ट इफेक्ट्स भितरे हिडन ऑप्शन थिबा जगारे गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो सेठारे गोटे टिक मार्क आसी जिवो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं ता परे ओके ऑप्शन को जाई गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथियो पैराग्राफ टी लुची जाय छी अर्थात हाइड होई जाय छी। जदि एहा को तुम्हें पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबो तबे तुम्हें अंडू रो व्यवहार करी परिबो। अंडू पई तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस जेड बटन को व्यवहार करी परिबो। एहा द्वारा तुम पैराग्राफ पूर्व अवस्था को आसी जिवो। एबे आसो ओवरलाइनिंग स्ट्राइक थ्रो एवं अंडरलाइन विषय रे सिखिबा। तुम्हें कही परिबो ओवरलाइनिंग द्वारा कौन होई थाए? ओवरलाइनिंग ऑप्शन द्वारा तुम्हें तुम्हारा टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ रो उपरे लाइन दे परिबो। ओवरलाइनिंग बहुत प्रकार अच्छी एवं आमे ओवरलाइनिंग ऑप्शन को क्लिक कले आमे ओवरलाइन कलर ऑप्शन देखि परिबु एवं सेठारु आमे ओवरलाइनिंग रो कलर मध्यम बदलाई परिबु। ओवरलाइनिंग रो व्यवहार सिखिया पई एही वीडियो को देखो। वर्तमान ओवरलाइनिंग ऑप्शन रो व्यवहार करिया पई प्रथमे तुम्हें लाइन किंबा टेक्स्ट किंबा पैराग्राफ को सिलेक्ट करिया पई होई थाए तेनु या को प्रथमे सिलेक्ट करो। एहा परे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो
एवं यहाँ गोटे थर क्लिक कर जो भाई वीडियो रे देखा जापे से कैरेक्टर ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखिपार तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन एवं होगा ओवरलीनिंग ऑप्शन पाखरे ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर सिलेक्ट कर तुम्हें देखिपार सेठे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही तुम्हें सेठे निज इच्छा अनुसार सिलेक्ट कर पार गोटे गोटे स्टाइल एवं तुम्हें से ही बॉक्स तले यह किपर हो चेक करदी यहाँ डॉटेड सिलेक्ट करुछ तुम्हें देखिपार लाइन उपरे डॉटेड लाइन आसुची डैश बोल्ड सिलेक्ट करुछ तेबे डैश बोल्ड भली तले ऑप्शन देखिपार एबे यहाँ को ओके बटन प्रेस कर एवं तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर पाराग्राफर लाइन उपरे ओवरलाइनिंग हो जदि तुम्हें ओवरलाइन रो कलर चेंज करने चाहिबो तेबे पुनर्बार फॉर्मेट मेन्यू को जाओ एवं कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर पूर्वपरि बॉक्स टी ओपन एवं एठारे ओवरलाइन रो कलर चेंज करने ओवरलाइन कलर ऑप्शन को जाई ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर सिलेक्ट कर तुम्हें देखिपार सेठारे विभिन्न प्रकार कलर रही तुम्हें स्क्रॉल बार व्यवहार करी तुम इच्छा अनुसार गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं तापर ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखिपार ओवरलाइन रो कलर चेंज हो जो भाई वीडियो रे देखा जाइए वर्तमान आमे स्ट्राइक थ्रो विषय शिखिबा तुम्हें कहीपर आम स्ट्राइक थ्रो ऑप्शन रो व्यवहार कहीं करू स्ट्राइक थ्रो द्वारा तुम्हें तुम्हार टेक्स्ट किंबा लाइन रो मझीरे लाइन दे पारिबो आस यही वीडियो को देखिबा एवं स्ट्राइक थ्रो रो व्यवहार शिखिबा वर्तमान स्ट्राइक थ्रो ऑप्शन को व्यवहार करिया पई प्रथमे पूर्वपरि तुम्हार पाराग्राफ को सिलेक्ट कर तापरे कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर जो भाई वीडियो रे देखा जाए कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम आगरे पूर्वपरि गोटे बॉक्स ओपन एवं एथिरे थिबा स्ट्राइक थ्रो ऑप्शन पाखरे ड्रॉप डाउन आइकन उपरे गोटे थर क्लिक कर सेठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही जदि एठारु तुम्हें सिंगल सिलेक्ट करुछ तो तुम्हें पाराग्राफर तले यार स्टाइल देखिपार कि प्रत्येक लाइन उपरे गोटे लाइन सिलेक्ट हो जदि डबल सिलेक्ट करुछ तेबे डबल लाइन आसी जाइछि एवं जदि बोल्ड सिलेक्ट करुछ तेबे बोल्ड लाइन आसी जाइछि एही परे तुम्हें गोटे परे गोटे लाइन सिलेक्ट करी चेक करि पारिबो एवं तुम इच्छा हिसाब से गोटे को सिलेक्ट करि पारिबो वर्तमान बोल्ड को सिलेक्ट कर एवं तापरे ओके बटन को क्लिक कर तुम्हें देखिपारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा पाराग्राफर लाइन उपरे प्रत्येक लाइन उपरे गोटे गार आसी जाइछि जदि याकु हटाइबा पई चाहिबा तेबे पूर्वपरि फॉर्मेट मेनू को जाओ एवं कैरेक्टर ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर पूर्वपरि बॉक्स टी ओपन हेबो एबे स्ट्राइक थ्रो ऑप्शन को जाओ एवं सेठारे ड्रॉप डाउन आइकन रु विदाउट ऑप्शन को सिलेक्ट कर यह द्वारा यह पूर्व अवस्था को आसी जिवो एवं याकु ओके बटन प्रेस कर तुम्हें देखिपार तुम्हें सिलेक्ट कर पाराग्राफ रे लाइन उपरु गारोटी हटि जाइछि आस वर्तमान अंडरलाइन विषय शिखिबा तुम्हें कहीपर आम अंडरलाइन को कहीं व्यवहार करू जेमिति कि तुम्हें सब जानिछ अंडरलाइन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें तुम टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ रो तले लाइन दे पार जदि तुम्हें कौन सी टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ रो तले लाइन दे ताहा को हाइलाइट करिया पई चाहुछ तेबे ताहा करिया पई तुम्हें अंडरलाइन रो व्यवहार करिबो सेठारे मध्य बहुत प्रकार रो लाइन रही जहाँ को तुम्हें अंडरलाइन करिया पई
ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ଏହିସବୁ ଲାଇନ୍ର କଲର୍ ମଧ୍ୟ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ଏବଂ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଅପସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଏହାପରେ ତୁମର କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ନିଅ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଅପସନ୍କୁ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ ପୂର୍ବପରି ବକ୍ସଟି ଓପନ୍ ହେବ ଏବଂ ଏଠାରେ ଥିବା ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଅପସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ। ତେଣୁ ନିଜର କର୍ସରକୁ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଅପସନ୍ ପାଖରେ ଥିବା ଡ୍ରପ୍ଡାଉନ୍ ଆଇକନ୍ ପାଖକୁ ଆଣ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଅପସନ୍ ରହିଛି ଏବଂ ତୁମେ ଯଦି ସିଙ୍ଗଲ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛ ତେବେ ଲାଇନ୍ ତଳେ ଗୋଟିଏ ସିଙ୍ଗଲ୍ ଲାଇନ୍ ଆସୁଛି ଏବଂ ଡବଲ୍ ସିଲେକ୍ଟ କଲେ ଡବଲ୍ ଲାଇନ୍ ଆସୁଛି ଏବଂ ଯଦି ଡଟେଡ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛ ତ ଡଟେଡ୍ ଲାଇନ୍ ଆସୁଛି। ଏହା ତୁମେ ପାରାଗ୍ରାଫର ତଳେ ଚେକ୍ କରିପାରିବ। ସେହିପରି ତୁମେ ଅପସନ୍ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ଚେକ୍ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ଡ୍ୟାଶ୍ ବୋଲ୍ଡକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଓକେ ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲାଇନ୍ ତଳେ ଡ୍ୟାଶ୍ ବୋଲ୍ଡ ଲାଇନ୍ ଆସିଯାଇଛି। ଯଦି ଏହାର କଲର୍କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ର କଲର୍, ପୂର୍ବପରି ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ପ୍ରଥମେ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ଯାଅ ଏବଂ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଅପସନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ ପୂର୍ବପରି ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ ଏବଂ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଅପସନ୍କୁ ଯାଅ ଏବଂ ଡ୍ୟାଶ୍ ବୋଲ୍ଡ ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ କଲର୍ ଅପସନ୍କୁ ଯାଅ ଏବଂ ସେଠାରେ ଥିବା ଡ୍ରପ୍ଡାଉନ୍ ଆଇକନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କଲର୍ ଆସୁଛି। ଏବେ ତୁମ ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ ଗୋଟିଏ କଲର୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ର କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପସନ୍ରେ ଆମେ ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ର ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ। ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫର ପଛରେ କଲର୍ ପାଇପାରିବ। ଆସ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ କେମିତି କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ପାରାଗ୍ରାଫର ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍କୁ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଏହାପରେ କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ନିଅ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହାପରେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଅପସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ। ଏବେ କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଅପସନ୍କୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କଲର୍ ଦେଖାଯିବ। ଏହା ମଧ୍ୟରୁ ଗୋଟିଏ କଲର୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫର ବ୍ୟାକ୍ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଯାଇଛି। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ। ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ କୌଣସି ପାରାଗ୍ରାଫ କିମ୍ବା ଲାଇନ୍ରେ କରାଯାଇଥିବା ଫର୍ମାଟିଂକୁ ହଟାଇ ପାରିବ ଏବଂ ଏହାକୁ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଆଣିପାରିବ। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ଯଦି ତୁମେ ତୁମର ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫରେ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଏବଂ ଫଣ୍ଟ କଲର୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିଛ ଏବଂ ତୁମେ ତାହାକୁ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଆଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ତେବେ ତୁମେ ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତାହା କରିପାରିବ। ଏବେ ଆସ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ
प्रथमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट कर। एहा परे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा परे सेठार थिबा डिफॉल्ट फॉर्मेटिंग ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें एहा मध्य कंट्रोल प्लस एम बटन व्यवहार करी करि परिबो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिया पाराग्राफ नॉर्मल अवस्था को आसी जाइछि, बिना कोनसी फॉर्मेटिंग अवस्था को आसी जाइछि। डिफॉल्ट फॉर्मेटिंग द्वारा तुम्हें होइथिबा फॉर्मेटिंग गुड़ी को हटाई परिबो। आमे आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा। तुम्हें समस्ते तुम्हारो राइटर फाइल को क्लोज किंबा बंद कर एवं तुम्हारो सिस्टम को सठिक भावरे बंद कर। आजिरो क्लास रे तुम्हें फॉर्मेटिंग मेनुरो किछि ऑप्शन विषय रे सिखिलो, जेमिति कि डिफॉल्ट फॉर्मेटिंग कौन एवं कैरेक्टर सब मेनू विषय रे मध्य सिखिलो एवं एहार बहुत ऑप्शन रो व्यवहार करिबा सिखिलो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती